क्या आपने कभी सोचा है हमको ये हिचकियाँ या हिकअप्स क्यों आते हैं? चलो मैं आपको इसका बायोलॉजिकल रीजन समझाता हूँ, सेव कर लो इस वीडियो को। वरना ये रील्स की दुनिया में कहीं गुम हो जाएगी। अरे चल यार। अब हिकअप्स का मेडिकल टर्म है सिंगलटस। ये तभी होते हैं जब हमारे डायफ्राम के जो मसल्स होते हैं ना बिलो आवर लंग्स, वो सडनली कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं। और ये कॉन्ट्रैक्शन होता है वेगस नर्व एंड फ्रेनिक नर्व के इरिटेशन की वजह से। और इसी इरिटेशन को टैकल करने के लिए जब हम फोर्सफुली एयर इनहेल करते हैं तो हमारे वोकल कॉर्ड्स एब्रप्टली बंद हो जाते हैं और तभी वो हिक साउंड आता है। तो बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज अ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। और ऐसे ही और बायोलॉजिकल फैक्ट्स जानना है तो तुम्हें पता है क्या करना है। सब्सक्राइब टू नीट फ्लिक्स।